क्या आपने ध्यान दिया है कि स्पोर्ट्स बाइक्स में किक स्टार्ट क्यों नहीं होता? इसके पीछे कई कारण हैं। सबसे पहले, इन बाइक्स के इंजन का कंप्रेशन बहुत हाई होता है, जिससे किक स्टार्ट करना मुश्किल हो जाता है। साथ ही स्पोर्ट्स बाइक्स का डिजाइन हल्का और एरोडायनामिक होता है और किक स्टार्ट मैकेनिज्म न लगाने से वजन कम रहता है। इसके अलावा आजकल इलेक्ट्रिक स्टार्ट काफी एडवांस हो चुका है, जो इन बाइक्स को तेजी से और आसानी से स्टार्ट करने में मदद करता है। यही वजह है कि स्पोर्ट्स बाइक्स में आपको किक स्टार्ट नहीं मिलता।